दोस्तों, मैं अपने नानी के घर आया हूँ और इधर बहुत सारे जानवर हैं, तो मैं आपको सारे जानवर आपको दिखाने लेके आया हूँ। तो अभी हम लोग आपको सारे जानवर दिखाते हैं। पहले आप ये गाय देखें माशाल्लाह, जो कि बछड़ी है, बहुत खूबसूरत तरीन है। थोड़ा सा मार रही है, वैसे वाला खूबसूरत है, थोड़ा सा तंग हो रही है बछड़ी, वरना बाकी बछड़ी जो खूबसूरत है माशाल्लाह। और आपको इसके साथ ही दूसरी बछड़ी के पास अगर लेके जाऊँ, ये देख सकते हैं दूसरी बछड़ी भी माशाल्लाह बहुत ज़्यादा खूबसूरत बछड़ी है। ये अभी भी देखें, ये भी बछड़ी है जो कि रोड पे मौजूद है। इसका मतलब रोड पे आ गई, ये उसको रस्सी बांधी वैसे इधर है, फिर भी ये रोड पे आ गई। और माशाल्लाह इधर देख सकते हैं एक और बछड़ी वो कि बहुत ज़्यादा खूबसूरत है, ब्राउन कलर की। ये भी देख सकते हैं बहुत खूबसूरत बछड़ी है यहाँ पे माशाल्लाह से। ये देख सकते हैं जो कि इस वक्त रोड पे आ गए। अंकल ने इनको इस साइड पे कर दिया है। अंकल, ये वाली मारती है, ब्राउन वाली नहीं मारती माशाल्लाह। अंकल रस्सी चेंज कर रहे हैं मेरे ख्याल से। देखें, ये देखें अंकल आपको रस्सी चेंज करते हुए देख रहे हैं। ये देखें, ये देख सकते हैं माशाल्लाह। थोड़ा डर रही है गाय, वरना बछड़ी माशाल्लाह बहुत खूबसूरत तरीन बछड़ी है। अब आपको दिखी होगी, मैंने लाइट खोली है तो फ्लैश लाइट, तो अब आपको दिखी होगी कितनी खूबसूरत और तंदुरुस्त बछड़ी है। लास्ट में आप वो बछड़ी देखें जो कि वो भी खूबसूरत है, अभी खाना खा रही थी। अभी आप आ जाते हैं बछड़ों की तरफ, और इसमें पहला बछड़ा आप देख ही सकते हैं, बहुत खूबसूरत बछड़ा है माशाल्लाह। और देखिए कितनी रौनकें लगी हुई है माशाल्लाह, बहुत खूबसूरत बछड़ा है। थोड़ा सा मुझे लग रहा है अग्रेसिव है, मारने वाला है, लेकिन थोड़ा सा मतलब कर रहा है बछड़ा, लेकिन है बड़ा खूबसूरत। फिर आप ये बछड़ा भी देख लें माशाल्लाह, जो कि अभी बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत है। इसके मुंह के पास से मैं आपको दिखाता हूँ, सफ़ेद है। अरे भाई, इस बछड़े के साथ ये बकरा कहाँ से आ गया इतना छोटा? ये देखें, ये मैं आपको दिखाता हूँ, देखें मुँह साइड किया तो ये आपको दिखाता जो कि माशाल्लाह देखें ओसामा कैटल फार्म का बछड़ा है। और देखें इधर सफ़ेद है मुँह से। वापसी हम चल रहे हैं बछड़ियों की तरफ, देखें जो कि माशाल्लाह बहुत खूबसूरत है, ओसामा कैटल फार्म की बछड़ी है। ये देख सकते हैं बिल्कुल नुखरी बछड़ी है, देख सकते हैं बहुत खूबसूरत है। और एक ये बछड़ा रह गया था तो ब्लैक शाइनिंग में आपको दिखाने के लिए, यह भी बछड़ा माशाल्लाह बहुत ज़्यादा खूबसूरत है। और बछड़ी है काले रंग की, आप देख ही सकते हैं, और इसकी खूबसूरती तो अलग ही है। ये देखें, ये बछड़ी मैंने आपको दिखाया, इसका जोड़ा भी है माशाल्लाह। वो देखें ओसामा कैटल फार्म पे पली हुई बछड़ी है, देखें वो वाली। और ये देखें, ये भी बछड़ी है माशाल्लाह, बहुत खूबसूरत बछड़ी। बकरे भी बहुत सारे बनते हैं, आगे गाय भी बनती है, बकरे भी बनते हुए देख सकते हैं। तो मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ ना, वो कोई बैल नहीं है, बल्कि अभी आपको चले आपको दिखाई देता हूँ। मैंने चाह रहा था ना, वही दिखा रहा हूँ आपको। इधर भैंसे भी हैं माशाल्लाह, तो कुर्बानी के लिए आए हैं भैंसे माशाल्लाह देख सकते हैं भैंसे। और सिर्फ एक नहीं है, ये दो है, और सिर्फ दो भी नहीं है, तीन भैंसे आए हुए हैं यहाँ से माशाल्लाह, आप देख ही सकते हैं। जो ओसामा कैटल फार्म के सारे जानवर हैं, इनके मोहरे पे भी लिखा हुआ है, देख सकते हैं माशाल्लाह। खूबसूरती आप देखें, खूबसूरती में नेक्स्ट लेवल के जानवर हैं, आप ये देख सकते हैं। वैसे आराम से लेटना चाह रहे हैं बच्चे। अरे भाई, कैसे हो, मारते हो? फेवरेट हो गया, आप देख ही सकते हैं। और बाकी बछड़ियों में वो फेवरेट हो गई। मैं घर आ गया हूँ और इसी के साथ हम लोग अपनी वीडियो को एंड करते हैं। मिलेंगे अगली वीडियो में, जब तक कि आप सबको अल्लाह।